हेलो गाइस, कैसे हो? बहुत दिन बाद अभी आ रहे हैं ब्लॉग करने में। और देखो, मैं तो जा रहा हूँ मेरा दोस्त का एक पीसी लेने और साथ में इसका शादी कराने। ये जा रहा है, इसका शादी है। क्या अका जा रहा है क्या? दो पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं। मैंने सोचा तो तूने शादी करेगा। नहीं, पहले तेरा शादी होगा, उसके बाद मेरा। मैं तो भाई नहीं करने वाला हूँ शादी अभी। तेरे को पहले करूँगा शादी। चलो वो अमीर आदमी के घर में चलते हैं जिसका लाख लाख रुपए का पीसी सेटअप करा रहे हैं। भाई इसका तो क्या बोलो, ये तो और एक अमीर आदमी है, इसका करोड़पति का मालिक है ये। देखो इसको, ये है मेरा महंगा वाला एडिटर, इसका पैसे ही नहीं मिलते, ऐसे ही एडिट करने रख दिया मैंने। क्या तेरे को पैसा चाहिए एडिट करने के लिए? बहुत दिन का 500 चाहिए, 500। 1 रुपया दूंगा, लेगा? नहीं, क्यों? 1 रुपया से क्या होगा? दिन का 500 चाहिए। मेरा और एक दोस्तों का फ्रेंड का घर पे आ गया, थोड़ा ही पास है मेरा घर से। चलते हैं उसके घर पे जाके मिलते हैं। वो दो महंगा एडिटर बोल रहा हूँ, अमीर आदमी को फोन करना जिसके पास बहुत सारा पैसा है। अरे तू कहाँ पर? ताड़ाताड़ी आने का, जल्दी आने का, ठीक है? जल्दी जल्दी आ। ए अमीर आदमी, किधर है तू? सालो इधर क्या क्या बात गंदी बातें फैला रहे हो? हम ब्लॉगिंग कर रहे हैं, तू गंदी बात कर रहे है? तेरे को शर्म नहीं आती? जल्दी आ, जल्दी आ। एडिटर कहाँ जा रहा है? कहाँ ऊपर की तरफ कहाँ जा रहा है तू? क्या छत छत से ऊपर से कूदने का है क्या? कसर करता है तू? इधर से कूद जा, कूद जा, कूद के मत जा इधर से तू। बंद कर। ए अमीर आदमी, हाय गाइस। ये देखो, ये अच्छे सबसे महंगा वाला बंदा है अमीर आदमी, करोड़पति लोग पीसी सेटअप करने जा रहे हैं। ये और एक चैनल का ओनर आप लोगों को पता चलेगा, देखा दूंगा उसके किसका चैनल है आप लोग को। ये नारकेल पानी है। ये हम हैं, ये नारियल है, और इधर से पानी निकलेगा। ये क्या कर रहा है? ये ढुला के खिला रहा और इसको देखो, है। ये भिखारी आदमी है। ना ना, 0 पैसे का एडिटर है। ये फोन देख रहा है। ये चल बेटा लैम्बोर्गिनी पे, लैम्बोर्गिनी पे चल। यो हाय गाइस। क्या बेटा पीछे लेने जा रहे हैं क्या? और एक अमीर आदमी।
फाइनली गाइस मेरा दोस्त का घर पे पीसी तो पीसी सब कुछ लेके आ गया। इधर क्या है? मदरबोर्ड क्या है? SMPS UPS और कुछ काम आ गया। ये देखो गाइस राउटर पता है पता है बहुत ही ज्यादा स्पीड देगा ये राउटर। आप लोगों को पीसी सेटअप का ये देखो गाइस, इसका पीसी देखिए 70,000 का पीसी है। और पीसी का सेटअप देख लो इधर है, पीसी का सेटअप आप लोग को ऑन करके देखाता हूँ पीसी कैसा है। गाइस फाइनली इसका पीसी पूरा का पूरा सेटअप हो गया, देख लो। और एक किधर है हाय बोल दे। CPU गाइस आज के लिए इतने ही। आप लोग के साथ मिलूंगा और एक ब्लॉग में। बाय बाय।